गाइस इस वीडियो में मैंने बनाया है गाइस आर्मी के लिए, इंडियन आर्मी के लिए गाइस रिस्पेक्ट होनी चाहिए। और इंडियन आर्मी के लिए मैंने बनाया है गाइस एक कैंपिंग रूम, जहां पर इंडियन आर्मी ही प्रवेश कर पाएंगे। आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ से एग्जिट होंगे और यहाँ से एंटर होंगे। सो गाइस अभी मैंने इसको ऑन करके नहीं दिखाया है, वीडियो एंड तक देखना गाइस। मैंने आपको ऑन करके भी दिखाया है, फुली वर्किंग है गाइस। देख सकते हैं गाइस, ऑर्डिनो में भी अपनी केबल अटैच कर दिया है। सो गाइस इस स्टेप से वर्क करता है ये, क्योंकि हमें फिटिंग में थोड़ी दिक्कत थी गाइस। सो इंडियन आर्मी के लिए एक लाइक भी कर देना गाइस, और इंडियन आर्मी लवर तो सब्सक्राइब करके ही जाना भाई। प्लीज़ आपके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं गाइस ऐसी वीडियो दिखाने के लिए। प्लीज़ गाइस, बाय बाय।